You know, every men are dog because they want to only see this and this. हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी लोग अपने घर में मोड ले रहे होगे? नहीं तो भाइयों, मैं आप सभी के लेके इंस्टाग्राम से कुछ फिटनेस इन्फ्लुएंसर लेके आया हूँ उठा के। बाकी क्लास ते पास ते जावे हंस के खांस के इसे आज तक ठक ठक सेंड जो हमें आज अपने फिटनेस के बारे में बताएंगे। कैल को तो मैं बहुत सारे लेके आ सकता है इन्फ्लुएंसर, पर मेरे से नुकसान नहीं लगता। चल झूठा। तो मैं उन सबको सहन गिने चुने उठा के लेके आया हूँ। तो ये मत सोचना कि मैं उनको हेट कर रहा हूँ या फिर उनको कुछ गलत बोल रहा हूँ। मैं अपनी बस अपनी राय रखूंगा उनकी फिटनेस के बारे में कि वो हमें कैसा सिखा रही है, क्या सिखा रही है, ठीक है। तो मुझे पता है उनमें से कुछ उनके फॉलोअर्स भी होंगे जो मेरे को कमेंट बॉक्स में गाली देंगे। तो मैं उनको एक ही बात कहना चाहूंगा, चलना चूतिए। तो चलो बढ़ते हैं हमारी पहली फिटनेस इन्फ्लुएंसर की तरफ। फिटनेस इन्फ्लुएंसर अनामिका जैन। इनका मानना है कि बहुत बड़ी फिटनेस इन्फ्लुएंसर और इनकी सभी वीडियोस है जितनी भी, वो ग्लूट से स्टार्ट होती है, ग्लूट्स पे खत्म होती है। इससे अच्छा तो हमारी इन भाई साहब की जो बकरे हैं ना, ये इनकी बहुत अच्छे ग्लूट्स हैं। क्योंकि इनके पास एक थुलथुली खाल जिसमें पड़े पड़े हैं बहुत सारे गड्ढे। और मेरे को समझ में नहीं आ रहा, जो इनके इतने सारे फॉलोअर्स हैं उनको ले कौन रहा है इनसे मोटिवेशन? कौन है वो लोग? चल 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 गाड़ी स्टार्ट कर। इनसे एक्सरसाइज तो होनी रही थी। उन्होंने सोचा कि भगवान ने मेरे को दो बड़े बड़े कंटेंट दे रखे हैं तो मैं उन्हीं को अपलोड कर दूं और उन्हीं से अपने फॉलोअर्स बढ़ाऊं। तो दुबई आके मेरी वाइफ का रूटीन क्या है पूरे दिन का, चलो वो भी देख लेते हैं। ब्रेकफास्ट करके हम निकल गए थे वर्कआउट करने के लिए। आज था मेरी वाइफ का बैक का वर्कआउट। स्टार्ट किया इस एक्सरसाइज से, उसके बाद करी ये वाली एक्सरसाइज और फिर करी ये वाली एक्सरसाइज। मेरा स्क्वाट्स करने का कोई मन नहीं कर रहा है ताकि मेरे ग्लूट्स ना बन जाए, फिर लोग बाग मेरे को जज करेंगे। जतिन पीच माना कि लेग वर्कआउट करने से फैट ज्यादा बन होता है, पर और भी तो मसल्स होती है लेग की, पर नहीं, इन्हें तो सुनहरी टिट्टी करवानी है। पीछे ग्लूट्स। इस एक्सरसाइज के लिए आपको चाहिए एक साइड बेंच, दो डंबल्स और आपको बेंच पे बैठना है। एक पैर आगे करके दूसरे पैर को बेंच पे रखना है और आपको थोड़ा सा आगे टिल्ट होना। जो पैर आपका जमीन पर है उस दोनों ग्लूट्स अलग अलग ट्रेन कर दिए हैं, हाँ, जो कि करते भी हैं। इन्होंने मुझे इतना फोर्स कर दिया है ग्लूट्स की एक्सरसाइज करने की, मेरा मन हट चुका है। मान लो कि एक पैर से ज्यादा एक्सरसाइज कर दो, एक पैर से कम, तो क्या मेरे ग्लूट्स जो मेरे पीठ वो छोटे बड़े हो जाएंगे? अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट बॉक्स में ये बताना कि आपको वीडियो का कौन सा पार्ट अच्छा लगा।